नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहिता स्वामी और मेरा YouTube चैनल है आर्ट स्टडी क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम लेकर आया हूं मैं साइंस के कुछ इम्पोर्टेंट 40 क्वेश्चन जो परीक्षा की दृष्टि से वेरी इम्पोर्टेंट है। तो चलिए अपने स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और घंटे के निशान को जरूर दबाएं। क्वेश्चन नंबर 1, भारत में न्यूक्लियर विस्फोट साधनों का परीक्षण कहाँ किया गया? तो भारत में न्यूक्लियर विस्फोट साधनों का परीक्षण किया गया था जी पोखरण में। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि न्यूक्लियर विस्फोट साधनों का परीक्षण कहाँ किया गया? तो उत्तर आएगा आपका पोखरण रहेगा। नेक्स्ट, पहली बार परमाणु बम कहाँ फेंका गया? तो अपने को दोनों दिखेगा, नागासाकी पर फेंका गया कि हिरोशिमा पर फेंका गया? तो पहली बार फेंका गया वो था अपना हिरोशिमा पर फेंका गया था। ठीक है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्यों कंफ्यूजिंग पर्सन है। तो नागासाकी पर फेंका गया कि हिरोशिमा पर? तो आपका सही उत्तर हिरोशिमा। नेक्स्ट, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इम्पोर्टेंट है ये कि सल्फर को रबड़ के साथ गर्म करके उसकी गुणवत्ता को बढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अपने क्या है कि उसकी गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए जो प्रक्रिया अपनाई जाती है उसको वल्नीकरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकृतिक रबड़ जो नेचुरल रबड़ है वो किसका बहुलक है? वो अपना आइसोप्रेन का बहुलक है। नेक्स्ट, रबड़ को वल्कित करने वाला तत्व कौन सा है? तो सल्फर है, इसका प्रतीक चिन्ह है जी सल्फर का S होता है। नेक्स्ट, पेट्रोलियम एक मिश्रण है, पेट्रोलियम मेरा मिश्रण है हाइड्रोकार्बन का। ठीक है जी, पेट्रोलियम पूछा जाए तो इसका सही उत्तर रहेगा अपने हाइड्रोकार्बन का है, ये दोनों गलत रहेंगे। ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण चूने का पानी दूधिया हो जाता है? तो ये कार्बन डाइऑक्साइड है, CO2। निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण चूने का पानी दूधियापना हो जाता है? तो इसका सही उत्तर कार्बन डाइऑक्साइड, CO2 इसका फॉर्मूला है। तो दोस्तों, जिसने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑयल ऑफ वर्चुअल का रासायनिक नाम क्या है? ऑयल ऑफ वर्चुअल का रासायनिक नाम है सल्फ्यूरिक अम्ल। नेक्स्ट, सल्फ्यूरिक अम्ल का फॉर्मूला बता देता हूँ, ये H2SO4 होता है, H2SO4 होता है, अम्लों का राजा, ये एक प्रबल अम्ल है H2SO4। नेक्स्ट, शरीर के थर्मोस्टेट मतलब ताप स्थिरांक को कम करने वाली ग्रंथि कौन सी है? तो ये ग्रंथि है अपनी हाइपोथैलेमस ग्रंथि है। ये क्या करती है कि ताप स्थिरांक को या थर्मोस्टेट को कम कर देती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से प्रोटीन कौन है? स्टार्च है, प्राकृतिक रबड़ है, ऊन है? तो आपका सही उत्तर यहाँ ऊन रहेगा, ये प्रोटीन है। नेक्स्ट, सुक्रोज में होता है, सुक्रोज में क्या होता है? ग्लूकोज प्लस में फ्रक्टोज होता है। ये आपका यहाँ पे सही आंसर रहेगा, ये गलत रहेगा, ये गलत रहेगा। सुक्रोज में जब अपने ग्लूकोज और फ्रक्टोज ये दोनों मिलते हैं ना, ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज, तो अपने सुक्रोज का निर्माण होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अंग श्वसन तंत्र का भाग नहीं है? तो श्वास प्रणाली ये अपना श्वसन तंत्र का भाग है जिनके द्वारा अपने सांस लेते हैं, और फेफड़ा भी है जिनके अंदर जाती है सांस, और यकृत अपना नहीं है। मतलब यहाँ पर अपना क्वेश्चन क्या जी भाग नहीं है, तो भाग नहीं है, इसका सही आंसर रहेगा यकृत। नेक्स्ट, रात के समय पेड़ के नीचे सोना उचित नहीं है क्योंकि पेड़ छोड़ते हैं, पेड़ है ना रात को कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, इसका फॉर्मूला होता है CO2। नेक्स्ट, पौधे किस विधि से भोजन का निर्माण करते हैं? तो पौधे अपने प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं, ये स्वयंपोषी है। नेक्स्ट, पदार्थ की चौथी अवस्था है प्लाज्मा। पहली तो है ठोस, द्वितीय है द्रव, तृतीय है गैस, चौथी है अपनी प्लाज्मा। नेक्स्ट, दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने पर क्या बनता है? तो जब पदार्थों को मिलाया गया तो यहाँ पर क्या बनेगा जी? मिश्रण बनेगा।
नेक्स्ट, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है। ये तो क्या जी, एक मिश्र धातु है। वायु क्या है, ये विभिन्न कणों का संगठन है, तो ये मिश्रण है एक। नेक्स्ट, दो या दो से अधिक तत्वों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात के संयोग से बना पदार्थ क्या कहलाता है जी, यौगिक कहलाता है। यहाँ पर क्या है, तत्वों से क्या बना, यौगिक। दो या दो से अधिक तत्वों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात के संयोग से बना पदार्थ यौगिक है। नेक्स्ट, जल एक यौगिक है क्योंकि इसमें रासायनिक बंधों से जुड़े दो भिन्न भिन्न तत्व होते हैं। ठीक है, जल का रासायनिक सूत्र H2O होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि बंध होते हैं ना, वो भिन्न भिन्न तत्वों के द्वारा जुड़े रहते हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। नेक्स्ट, ऐसे तत्व जिसमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं क्या कहलाते हैं, उपधातु। उपधातु के एग्जाम्पल जैसे आर्सेनिक हुआ, बिस्मथ हुआ, एंटीमनी हुआ। ठीक है। और मिश्र धातु, जब दो या दो से अधिक धातु मतलब मिलाई जाएगी तो मिश्र धातु का निर्माण होगा। आदर्श धातु खुद की, और जिसमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाए तो अपनी उपधातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन उपधातु है, तो आर्सेनिक अपनी उपधातु है। एंटीमनी, इसका प्रतीक चिन्ह क्या होता है जी, एंटीमनी AT, और बिस्मिथ का BI, बिस्मिथ। इनके प्रतीक चिन्ह भी याद रखना। कौन उपधातु है, तो आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मिथ, तीनों के तीनों सही है आगे, मतलब उपयुक्त सभी। नेक्स्ट, एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किस में मिलता है, एक ही प्रकार का परमाणु अपने प्राकृतिक तत्वों में मिलता है। नेक्स्ट, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है, तो शुद्ध सोना अपना 24 कैरेट का होता है। यदि इससे कम ज़्यादा मात्रा में होते हैं तो वो अपना शुद्ध सोना नहीं होता है, वो थोड़ा मिलावटी सोना होता है। तो शुद्ध सोना कितना कैरेट का हुआ, 24। नेक्स्ट, 18 कैरेट के मिश्रित सोने में शुद्ध सोने का कितना % है, 18 कैरेट के मिश्रित सोने में शुद्ध सोने का 75% है। ठीक है जी। मैं बताता हूँ किससे है। ये यहाँ पर 18 कैरेट दिया है, टोटल शुद्ध सोना होता है 24 कैरेट का, इंटू कोई भी % निकालते हैं तो इंटू अपने 100, देखो 6 तिये 18, 6 चौके 24, 4 से ये 100 कटे, कितने आ गए 25, और 25 इंटू 3 का जब मल्टीप्लाई होगा तो कितना आ जाएगा 75। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोनाजाइट बालू में निम्न में से कौन सा खनिज पाया जाता है, तो यहाँ पर थोरियम पाया जाता है। इसका रासायनिक सूत्र है, रासायनिक प्रतीक है ना, वो थोरियम TH। नेक्स्ट, वह हेलोजन जिसका प्रयोग पीड़ा हरी की तरह ही किया जाता है, तो वो है आयोडीन। आयोडीन का फॉर्मूला I, इसका प्रतीक चिन्ह Cl, इसका Br। पीड़ा हरी के रूप में किसका यूज किया जाता है, आयोडीन का। नेक्स्ट, नाइट्रोजन के खोजकर्ता कौन है, नाइट्रोजन के खोजकर्ता इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी ये, और इनके खोजकर्ता है ना वो रदरफोर्ड जी है। नेक्स्ट, बाहरी जल का फॉर्मूला होता है जी D2। ठीक है, इसका अणुभार कितना होता है जी 20 होता है, और नॉर्मल होता है ना, नॉर्मल जल, नॉर्मल वाटर होता है ना, नॉर्मल वाटर, तो इसका सूत्र होता है ना H2O होता है। और भारी जल का पूछ ले जाए तो ये इनका फॉर्मूला D2O होता है, इसका अणुभार 20 होता है। नेक्स्ट, सिगरेट लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है, तो ब्यूटेन होती है। सिगरेट आप सभी पीते हो, उसमें पता होना चाहिए आपको कौन सी गैस होती है, तो उसमें लाइटर में होती है जी ब्यूटेन। नेक्स्ट, माइक्रोस्कोप को उपयोग किया जाता है। माइक्रोस्कोप, माइक्रो मतलब सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए अपना माइक्रोस्कोप का यूज किया जाता है। और तारों का देखने के लिए किसका यूज किया जाता है, दूरदर्शी, मतलब दूर है तो दूरदर्शी। रक्तदाब की जांच के लिए स्पाइगमोमैनोमीटर। नेक्स्ट, कृत्रिम वर्षा हेतु उपयुक्त पदार्थ है, तो सिल्वर आयोडाइड है ना, वो अपने कृत्रिम वर्षा के लिए अपने प्रयुक्त पदार्थ है। तो देखो सिल्वर आयोडाइड, जब अपने कहीं पे वर्षा न हो और बादल आए हुए हो तो उन पर यदि सिल्वर आयोडाइड की अपने मतलब क्या किया जाए, यूज कर दिया जाए, छिड़काव कर दिया जाए, तो अपने वहाँ पे कृत्रिम वर्षा हो सकती है, मतलब वर्षा हो जाएगी। तो यहाँ पर आपका सही आंसर रहेगा सिल्वर आयोडाइड। नेक्स्ट, हेजा के रोगाणुओं की खोज किसने की, रॉबर्ट कोच ने। हेजा के रोगाणुओं की खोज किसने की, रॉबर्ट कोच ने की। नेक्स्ट,
सोल्डर, टांका है वो किस धातु का मिश्रण है, तो सोल्डर जिसे टांका भी कहते हैं ये है ना टीन प्लस में लेड का है। टीन का प्रतीक चिन्ह है SN और प्लस में लेड मतलब PB का PB लेड, ठीक है। तो इन दोनों का मिश्रण है सोल्डर। नेक्स्ट, हाइड्रोजन को जलाने पर क्या बनता है, हाइड्रोजन को जलाने पर पानी बनेगा, ठीक है। हाइड्रोजन का फॉर्मूला मतलब H2, ठीक है जी। और पानी का फॉर्मूला H2O, और जलाने में सहायक गैस कौन सी है, ऑक्सीजन। तो मतलब H2 जब ऑक्सीजन के साथ मिलकर मिलेगी तो जलेगी तो क्या होगा, पानी बनेगा H2O, ठीक है। ऑक्सीजन नहीं बनेगा, राख नहीं बनेगी, मिट्टी नहीं बनेगी, बल्कि हाइड्रोजन को जलाएंगे तो पानी बनेगा। नेक्स्ट, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो रॉकेट है ना अपना वो न्यूटन के तीसरे नियम पर कार्य करता है। तीसरा नियम है क्या, तीसरा नियम ये इस तरह से पूछ सकता है कि तीसरा नियम कौन सा है, तो वो है क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है। रॉकेट इस सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट, न्यूटन का प्रथम नियम का अन्य नाम क्या, प्रथम नियम जिसे अपने जड़त्व का नियम भी कहते हैं। नेक्स्ट, एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर, एक हॉर्स पावर होता है ना 746 वाट के बराबर होता है, 746 वाट के बराबर होता है जी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी याद रखना। और वाट क्या होता है, वाट शक्ति का मात्रक होता है, तो एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर हुआ, 746 वाट के। नेक्स्ट, एक कौष्टिक विज्ञान है, एक कौष्टिक विज्ञान किससे संबंधित है जी, प्रकाश से है कि ध्वनि से है, जलवायु से है कि धातु से, तो आपका से NS रहेगा जी, ध्वनि से संबंधित है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड नाइस क्वेश्चन, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये तो उससे भी। देखो, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है, कि अनुप्रस्थ है कि अनुदैर्ध्य है कि दोनों है। जब ऑप्शन में आता है ना पेपर में, तो यहाँ पर सही आंसर अपना अनुप्रस्थ रहेगा, ठीक है जी। नेक्स्ट, अपना लास्ट क्वेश्चन है जी, फलों का अध्ययन क्या कहलाता है, फलों का अध्ययन अपने पोमोलॉजी कहलाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, please like and subscribe to my YouTube channel, and don't forget to subscribe my YouTube channel Art Study Classes. प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें जी।